वहाँ पे ये दो जी फैंस मिल गए थे, तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं इनसे मिलूं। इतनी खुशी मुझे। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। तो ये खड़ा है जी आपका बेटा, और आज हमारे साथ फिल्म ये हो गई है कि बैक इंडिकेटर्स जो है ना, दिखाता हूँ आपको। ये देखें, एक इनमें से ना ये मिसिंग हो गया, ये वाला पॉइंट। अब ये जाके पाक ऑटो से चेंज करवाना है। अच्छा, तो ये लोगो भी इसका चेंज करवाना है क्योंकि ये थोड़ा ख़राब हो गया। और इसका ये जो नीचे होंडा लिखा हुआ है ना, ये भी पूरा चेंज करवाना है क्योंकि ये ओरिजिनल है नहीं, तो ये भी चेंज ही करवा लेते हैं। तो चलते हैं पाक ऑटो। ये है जी फायरफ्लाई, ये टायर में लगती है। सही है, इसकी प्राइस बताता हूँ आपको मैं। कितने की है वकास भाई? ये है जी 150 रुपये की। अच्छा, तो ये टायर में नोज़ल के ऊपर लगती है। सही है, और जब टायर मूव करता है, घूमता है टायर, तो ये ऑन हो जाती है। Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be a... अच्छा, मुझे टिकटॉक पे भी ज़्यादातर लड़के इनकी बहुत ज़्यादा डिमांड करते हैं, तो ये यहाँ पाक ऑटो पे पड़ी हैं। सही है, इनकी प्राइस बताता हूँ आपको। वकास भाई कितने की है? ये है जी 200 रुपये की। सही है, और इनकी बहुत ज़्यादा डिमांड आई हुई है। ये असल में लोकल शॉप से मिलती भी नहीं है। Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way. अच्छा, तो ये जी लेने हैं हमने, मिल गए आखिरकार। इनका नाम है जी सिग्नल लैम्प। सही है, और इनके प्राइस फिर बाद में बताता हूँ आपको। ये आखिरकार मिल ही गए हैं। ये पैकिंग में है, इनकी ज़्यादा ही होनी है प्राइस। 300 के ना। कितने का? 550 ये लाइट 125 के लिए लेके जा रहा हूँ। चेक करूँगा, अगर रोशनी फिट हुई तो ठीक है, नहीं तो वापस कर दूँगा। Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I'll never let the doubt. शीशा ही बाहर कट जाती है, धूप भी नहीं शीशा बाहर करता। अच्छा, हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
सब क्या देखना पड़ रहा है। यहाँ पे ये दो जी फैन मिल गए थे। मैं इनका फ़ैन था, टिकटॉक में इनकी देखता रहता हूँ, तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं इनसे मिलूँ। इतनी खुशी मुझे तो इनसे मैंने मिला हूँ और मैंने एक बाइक की वीडियो बना ली है, तो आप हमें टिकटॉक पे देखेंगे। बस लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, शेयर आप बहुत शुक्रिया मेरी जान का बेटा। बाकी गुड हो गया। Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own in this. लोकेशन चेक कर लो जी पाकिस्तान ऑटो की, क्योंकि लड़के बाज़ औक़ात आते हैं तो उन्हें मिलती नहीं है, फिर कमेंट में पूछते हैं। तो ये देख लो लोकेशन, समझ आ जाएगी आपको। वो सामने कब्रिस्तान है। अभी चलते हैं जी घर, और रास्ते से भी लेना है फ्रंट वाला मोनोग्राम। लड़के मुझे मिलते रहते हैं जब भी मैं वीडियोज़ वगैरह बनाने आता हूँ। और 1 मीटर का भी लोगो लेना है इसका, तो ये अभी आगे इरफान वाले से लेते हैं, और फिर घर जाके इसकी फ़िटिंग भी करनी है। अच्छा, तो ये मिल गया जी मोनोग्राम, 130 रुपये का मिला है ओरिजिनल होंडे वालों का। और एक और चीज़ रहती है अभी, वो भी पूछता हूँ जो लोगो लेना है मैंने, शायद वो भी मिल जाए इन्हीं से। ये भी मिल गया है जी, ये मिला है जी 100 रुपये का। मैंने कहा कोई नहीं, खैर है ले लेते हैं। एक ये भी ले लिया, क्योंकि ये जो पहले वाला है ना, ये थोड़ा सा ना ख़राब हो गया, तो मैंने कहा ये मीटर बिल्कुल नहीं वो हो जाएगा, तो ये भी ख़रीद लेते हैं। लोकेशन चेक कर लो जी शॉप की, नेम है जी न्यू इरफान ऑटोज़। होंडे का ओरिजिनल सामान इनसे मिल जाएगा सारा। ये लोकेशन देख लो, समझ आ जाएगी आपको। चलते हैं अभी घर। अच्छा, तो यहाँ जुलूस था जी ये पीपल्स पार्टी वालों का, और इन्होंने ये सारा रोड बंद किया हुआ था। बड़ी मुश्किलों से निकला हूँ और चलता हूँ अभी घर, क्योंकि वो सामने माशाल्लाह एक जानी मानी शख्सियत खड़ी है। चलते हैं जी घर, फिर जाकर फ़िटिंग भी करनी है सामान की। पहुँच गए हैं जी घर, अभी इसकी फ़िटिंग करते हैं। बाइक को अंदर ही खड़ा कर दिया और इंडिकेटर्स वगैरह चेंज करते हैं इसके, और दिखाते हैं आपको साथ साथ। Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own in the zone. That's the only way I know. ये इसकी 2 तारें निकली हैं, इसमें से एक रेड और एक ब्लैक। इनमें से आप कोई भी सिंपल वायर ले लें इसके साथ कनेक्शन करने के लिए, जो आपको इजीली लगे। खानी है किसी ने। Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own. टेपिंग आपके भाई ने जी खुद की है, कमेंट्स में बताना कैसी हुई है। दोस्त की शॉप से ले आया था टेप जैन की, और उसके बाद खुद ही आके घर की है। Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. मोनोग्राम फ्रंट लगा लेते हैं जी।
अच्छा तो लास्ट पे ये रह गया जी, लोगो लगाना है मीटर पे। ज़रा इसके लुक चेक करते हैं कि अच्छी लगती है कि नहीं। अच्छा तो भाइयों, उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाजमी लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।